उसकी सोच भी अल्फाबेट जैसी है, उसकी सोच भी अल्फाबेट जैसी है, कहीं कैपिटल तो कहीं स्मॉल आता है। और जब लिखता हूँ उसके बारे में तो कहीं थिन तो कहीं टॉल आता है। उसकी सोच भी अल्फाबेट जैसी है, कहीं कैपिटल तो कहीं स्मॉल आता है। जब लिखता हूँ उसके बारे में तो कहीं थिन तो कहीं टॉल आता है। और क्या बताएं आज के प्यार के बारे में, और क्या बताएं आज के प्यार के बारे में, जिससे प्यार करते हैं उसी का नंबर बिजी ऑन अनदर कॉल आ रहा है।